आप सभी के लिए ये अत्यंत हर्ष का विषय है कि हमारे सालमारी रेलवे स्टेशन का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है। बस कुछ ही महीनों के भीतर हमारा नया प्लेटफॉर्म बनकर तैयार हो जाएगा, जो हम सभी के सफर को और अधिक सुगम और आरामदायक बनाएगा। इस ऐतिहासिक बदलाव के पीछे दिन रात पसीना बहाइयों का हम दिल से आभार व्यक्त करते हैं। आपकी कड़ी मेहनत, लगन और निष्ठा के बिना ये विकास संभव नहीं था। स्वच्छ सालमारी, सुंदर सालमारी, आइए मिलकर अपने रश और स्वच्छ स्टेशन बनाएं। कदम से कदम मिदलाल माइयो, आदर्श और स्वच्छ स्टेशन।